नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको है गले में खराश या फिर आपको परेशान कर रहा है सूखा खांसी, सोर थ्रोट से आप परेशान है, ड्राई कफ से आप परेशान है, तो मेरे हाथ में बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का इसका सोल्यूशन है। दोस्तों, इस सोल्यूशन का नाम है कोरेक्स डीएक्स सिरप, जो कि फाइजर का बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है। दोस्तों, फाइजर के द्वारा निर्माण किया ये कोरेक्स डीएक्स हर कोई ले सकता है। ये सामान्य यानी कि कोरेक्स नाम का सिरप नहीं है। कोरेक्स में कोडियम पाया जाता है। इसमें है डेक्स्ट्रोमेथार्फर क्लोरफेनेरामाइन मैलेट, जो आसानी से सर्दी के कारण होने वाले गले में खराश, ड्राई कफ का इलाज करता है। इसके ऊपर साफ साफ लिखा गया है ये अल्कोहल फ्री है और एक कोडियम फ्री है। 100 ml की बोतल की प्राइस है 159 रुपीज़ और 83 पैसा, अप्रोक्सीमेटली 160 रुपीज़। इसके कंटेंट के ऊपर गौर कीजिएगा। इसमें है डेक्स्ट्रोमेथार्फर और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट। डेक्स्ट्रोमेथार्फन 10 मिलीग्राम है और 4 मिलीग्राम है क्लोरफेनेरामाइन मैलेट। टेस्ट बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। ये सिर्फ इंडिया में सेल किया जा सकता है। यहाँ पर साफ साफ लिखा है फॉर सेल इन इंडिया ओनली। देखिए दोस्तों, रिजल्ट बहुत ही बढ़िया है। फिर भी डॉक्टर की सलाह से लेना फायदेमंद साबित होगा, ये आपको कहना चाहूँगा। देखिए, सर्दी के दिनों में बारिश जब होती है तभी भी आप गर्मी के दिनों में चालू होने वाला फैन बंद नहीं करते। यही फैन आपको सर्दियों के दिनों में, बारिश के दिनों में चालू रखा तो सोर थ्रोट की समस्या पैदा करता है। गले में खराश होती है, कुछ गले में अटका हुआ है, ऐसा आपको महसूस होता है, जिसके चलते आप खांसते रहते हैं। इसलिए कहता हूँ, ड्राई कफ का अगर बेहतरीन इलाज चाहते हो तो कोरेक्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल कीजिए। डॉक्टर की सलाह से कीजिए। हर मेडिकल के अंदर ये मिलता है। यह है शेड्यूल एच ड्रग, जिसे डॉक्टर की सलाह से आपको लेना चाहिए, जिसका हर किसी व्यक्ति को फायदा होता है। बात करते हैं इसकी डोसेस के बारे में। दोस्तों, अगर आपकी उम्र है 6 से 12 साल तक, तो आपको आधा चम्मच 2.5 ml दिन में से 4 बार लेना है, गैप रखकर। 6 साल के उम्र के भीतर आप हो, 2 साल के ऊपर आप हो, तो आपको 1.25 ml लेना है। और अगर आप अडल्ट हो, 12 साल 13 साल के ऊपर हो, तो आपको लेना है 5 ml, यानी कि 1 चम्मच। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।